वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है दानिश। आप देख रहे हैं दानिश का फार्म चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने न्यू जो आपको कल हमने बताया था कि हमने न्यू बर्ड्स मंगवाए हैं, तो वो आ गए हैं। तो ये देखें, ये रहे वो सारे न्यू बर्ड्स से 6 जोड़े हैं हमने। टोटल अब हमारे पास 8 जोड़े होते हैं। ये देखें माशाल्लाह से जो हमने कल छोड़े थे 2 अपने जोड़े, एक वाइट वो सामने वाली कोली उसने कर ली है, एक ये है और एक ये पेयर है। तो चलें अब हम इस वाले जोड़े को जो है हम छोड़ते हैं। तो चलें आए। माशाल्लाह से दोस्तों हमने सारे जो पेयर हैं इसमें छोड़ दिए हैं। ये वाले ये रहा वो खाली डब्बा, इसमें वो पेयर थे। माशाल्लाह से दोस्तों ये देखें बिल्कुल फिट हैं सारे। ये अभी ला के छोड़े हैं तो एक जगह सारे इकट्ठे हो गए हैं। तो आपको कल वाली वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि ये सारे मैंने इनकी कोलियाँ जो लगाई हैं कल वाली वीडियो में आपको मैंने दिखाई थी। तो इंशाल्लाह ये सारी कोलियाँ अपनी जो है मार लेंगे और फिर इंशाल्लाह हमारे पास ब्रीड आएगी। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। गर्मी इतनी है तो पहले हम इनकी लाइट ऑफ कर दें क्योंकि उसको अपनी भी हीट होती है। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलेंगे फिर कल की वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।